देखने के लिए बेल आइकन को जरूर दबा दें। गाइस देखते हैं वीडियो कैसा रहता है। अभी तक मेरे पास सिर्फ छोटू गन मिली, शॉर्ट गन मिल नहीं रही है। गाइस देखते हैं अब क्या होता है। ओनली छोटू गन चैलेंज करनी पड़ जाएगी। गाइस बंदे आ गए हैं, अब देखते हैं क्या होता है। गाइस जो बंदा भाग रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं, तो भाई हम पीछे से रश कर देंगे। गाइस जो बंदा भाग रहा है इसका हम पीछे से रश कर रहे हैं, लग रहा है नूब बंदा है। और यहाँ पे मेरे को शॉर्ट गन मिल गई है। गाइस ये बंदा गाइस ये नूब बंदे थे, आप देख सकते हैं। गाइस मेरे को सिर्फ ओनली भाई गरीना वालों ने ये एक बहुत अच्छी चीज कर दी है, ये पानी पड़ने वाला मेरे को बहुत अच्छा लगा ये। गाइस देखते हैं कितने किलो होगी। भाई बंदे लोग भाग क्यों रहे? एक और बंदा गया, जितना हो सकता है मेरे को मेडकिट चाहिए। गाइस यहाँ पे एक बंदा था अभी। बिल्डिंग के आगे बंदा है भाई, देखते हैं क्या होता है। भाई सामने बंदा, भाई सामने करते जहर वाले भाई। इसे हेडशॉट मारेंगे। सत्तर की मेरी कौन पड़ गई यार मेरे यहाँ से। भाई साहब बंदा कतई नूब है। भाई साहब देख सकते हैं मैं 3 बंदे को खा चुका हूँ। और आगे देखते हैं क्या होता है गाइस। तो पहले मैं मेडकिट कर लेता हूँ।
क्या है मेरे पास बहुत ही कम ओनली छोटू गन में आ गया है गोलियां सिर्फ 2। अब देखते हैं आगे क्या होता है। इसको गेम को भैया जरूर करना चाहिए। क्या होने वाली है, बंद कर दे भाई। कोई बात नहीं गाइस, देखते हैं अब क्या होगा। ये वाली शॉटगन सबसे अभी तक की मेरे को बेस्ट लगी भाई। अगर सही से गोली अगर 2 गोली सही से लग जाए इससे तो बंदा डाउन। देखते हैं आगे क्या होता है गाइस। काफी अच्छा गेम प्ले चल रहा है। गाइस, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दें। अगर आप सपोर्ट करते रहेंगे तो मैं आपके लिए हमेशा ऐसे वीडियो लाते रहूँगा। और कमेंट में प्लीज़ अपना चैलेंज बताते रहें कि अगली बार मैं कौन सी चैलेंज करूँगा। गाइस, तो रडार में एक बंदा दिखा है। क्लॉक वो यही चाहिए मेरे को। गाइस, देख सकते हैं यहाँ पे 3 बंदे यहाँ पे हैं। यहाँ तक मेरे को रडार में दिखी है। देखते हैं क्या होता है। गाइस, एक बंदा खत्म। गाइस, देख सकते हैं सामने की तरफ एक बंदा था। ये काफी अच्छे बंदा लग रहा था। तो भाई ये बंदा देखकर ही भागने लगा था, तो इसे मैं सबसे पहले रश कर रहा था। तो गाइस, इसके पीछे से भी एक बंदा आ गया था, तो मैं सबसे पहले इसे मारना पसंद किया और एक हेडशॉट और बंदा खत्म। गाइस, M1040 की यही खासियत है गाइस, अगर हेडशॉट पड़े तो बंदा डाउन। वेलकम टू गाइस, चुप रहे, प्लीज सब्सक्राइब कीजिए भाइएगा। भाई बंदे इतना भाग क्यों रहे? और एक हेडशॉट और बंदा खत्म। कहते जाए वाले पड़े से भाई लोग। अब भाई 8 किल कर चुका हूँ और 5 बंदे अलाइव हैं। अब देखते हैं कितना किल हो सकता है। तो गाइस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है
तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। पानी के मौसम में भी हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, थोड़ी तो रहम कीजिए और लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। दैट्स ऑल। और आप वीडियो देख सकते हैं। गाइस एक बंदा एलिमिनेट हो गया, अब देखते हैं आगे क्या होता है। भाई दूसरा बंदा भी एलिमिनेट। क्या कर रहे हो भाई लोग? भाई साहब जो भी है, वीडियो को अंत तक देखें और लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें। अब 3 बंदे लाइव हैं। कतई नूब बंदे हैं, चिमकांडी लोग आए हैं हमारे गेम में, कतई चिमकांडी लोग आए हैं। गाइस अब देखते हैं मेरे को बंदा कहाँ मिलेगा। कतई चिमकांडी लोग आए हैं यार यहाँ पे। भाई मैं बंदा एक भी नहीं मिल रहा था और मैं चारों सब घूम रहा था किधर बंदा है, मेरे को कहीं बंदे दिख नहीं रहे थे। गाइस मैं सबसे पहले साइड से 4 लेता हूँ, क्या मिलता है मेरे को देखते हैं। एक छत पे पड़ी है, इसे भी 4 लेते हैं हम। देखते हैं बंदा किधर से आता है, अभी बंदे तो दिख नहीं है। गाइस जैसे कतई जहर वाली पड़ रही है तो भी खत्म नहीं हो रहा है। गाइस जैसे कि देख सकते हैं जोन श्रिंक कर गए, लेकिन फिर भी एक भी बंदा नजर नहीं आ रहा है। किधर छिप के बैठे हैं चिमकांडी लोग। गाइस ये चिमकांडी लोग की बहुत खराब आदत है, बंदे देखते हैं और भागने लगते हैं। ये क्या गेम चल रही है ऐसी? गाइस ये वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है तो मैं वीडियो को थोड़ा कट करके दिखाऊंगा। चिमकांडी लोग किधर छुप कर बैठे पता भी नहीं चल रहा है। इन लोगों को थोड़ा इमोट दिखा देता हूँ। गाइस तो अभी मेरे को बंदा एक दिखा, तो अब देखते हैं वहाँ पे बंदा क्या कर रहा है। फाइट चल रही थी 2 बंदों के बीच में, तो मैं मजे लेने आ गया। भाई साहब बंदा अंदर है और इसे प्रोडक्ट से पड़ी और बंदा खत्म। और भाई साहब देखिए यही है चिमकांडी लोगों की पहचान। गाइस 2 गोली और खत्म बंदा। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। दैट्स ऑल, थैंक्स, बाय बाय।